अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सरदार है। मैं एक छोटे गांव से रहता हूं। मेरा सपना यूट्यूबर बनने का है। आपको मेरे गांव के आपको अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाता हूं। ये है हमारा छोटा सा नलका जिससे हम पानी निकालते हैं। ये मेरी छोटी कुक्कड़ है जो मेरे 7 अंडे देती है हफ्ते में। मैं आपको कैसा लगा सब्सक्राइब मेरे को कीजिए। मेरा फर्स्ट व्लॉग है, मेरा यूट्यूबर बनने का सपना है। अल्लाह हाफिज़।